अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मल्टी सोल्यूशन यूट्यूब चैनल में सब दोस्तों को खुशामदीद। आज मेरे पास एक रेजर लैपटॉप है RZ09 सीरीज़ 15 इंचज़। इसकी मैं सर्विस करूँगा। सबसे पहले आप दोस्तों ने इसके स्क्रूज़ ओपन कर लेने हैं और स्क्रूज़ बहुत सेफली रखिएगा, क्योंकि इसके अगर स्क्रूज़ गुम हो जाएं तो इसके स्क्रूज़ मिलते नहीं हैं। कुछ लोग स्क्रूज़ पूरे नहीं लगाते टेक्नीशियन वगैरह, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि स्क्रूज़ पूरे लगाया करें लैपटॉप्स के। और इसका इजीली बैक कवर ओपन कर लीजिए। इस लैपटॉप में बैटरी नहीं है। आप लोग जब भी लैपटॉप ओपन करें सबसे पहले बैटरी का चेक पुल्ट कर लिया करें। उसके बाद हीट सिंक के और फैन के पेज ओपन करें और जैक्स उतार लें। अगर आप लोग रैम, SSD और हार्ड डिस्क अपग्रेड करना चाहते हैं तो बहुत इजीली अपग्रेड भी कर सकते हैं। हीट सिंक के तमाम स्क्रूज ओपन करें और इसकी जो सी कूलिंग पेस्ट थी वो बहुत ज़्यादा हार्ड हुई है, तो बहुत ध्यान से उतारिएगा, क्योंकि कस्टमर ने इस लैपटॉप की कभी सर्विस नहीं कराई और 3 साल से लैपटॉप यूज़ कर रहा था और बहुत गंदी लैपटॉप हुई थी इस टाइम। आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, गेमिंग लैपटॉप की मिनिमम 6 माह या 8 माह बाद सर्विस करवा लिया करें। देखिएगा कितनी मुश्किल से इसका हीट सिंक ओपन होगा। बहुत ज़्यादा हार्ड हो गई थी इसकी कूलिंग पेस्ट। बुरश के साथ मैं अच्छी तरह इसकी सफाई कर रहा हूँ ताकि कोई भी डस्ट ना रहे और फैन के साथ दोबारा डस्ट ना जमे। ब्लोअर लगा रहा हूँ ताकि तमाम डस्ट उड़ जाए मदरबोर्ड पे से। फैन ओपन नहीं हो सकता, इसलिए मैं बुरश की मदद से इसको अच्छी तरह साफ कर रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा डस्ट निकल रही है फैन में से। ब्लोअर की मदद से अच्छी तरह साफ़ कर लूँगा मैं, ताकि मशीन की परफॉर्मेंस में कोई भी डिफरेंस ना आ पाए। हीट सिंक को भी मैं अच्छी तरीके से साफ़ कर लूँगा बुरश की मदद के साथ। अब मैं लैपटॉप को रीअसेंबल करूँगा। इसके ग्राफिक कार्ड पर और प्रोसेसर पर मैं प्रोसेसिंग पेस्ट लगा दूँगा, जो हमारे प्रोसेसर को ठंडा रखेगी।